जालना येथील गजकेसरी स्टील कंपनीची सळई जळगावात लक्ष्मण ट्रेडर्सच्या माध्यमातून गेल्या दोन वर्षांपासून जळगावकरांच्या पसंतीला उतरली आहे जळगावात बुधवारी गजकेसरी स्टीलचे जिल्ह्यातील अधिकृत विक्रेते लक्ष्मण ट्रेडर्सतर्फे शहरात अभियंते विकासक बिल्डर्स कंत्राटदार यांचा कौटुंबिक मेळावा संपन्न झाला कंपनीला पर्यावरणपूरक उत्पादन म्हणून ग्रीन प्रो आणि अद्ययावत प्रयोगशाळेचे प्रमाणपत्र देऊन कंपनीला गौरवण्यात आले असल्याचे सांगत कंपनीच्या सर्व जुन्या नव्या उत्पादनांची माहिती देण्यात आली या प्रसंगी मेळाव्याला जिल्हाभरातून तीनशेच्या वर अभियंते विकासक बिल्डर्स कंत्राटदार आपल्या कुटुंबियांसोबत उपस्थित होते यावेळी करमणुकीसाठी विविध गेम्स देखील खेळण्यात आले मेळाव्यात जालना येथील गजकेसरी स्टीलचे प्रमोटर गोपाळ नरेश जिंदल यांनी कंपनी व उत्पादनांविषयी सविस्तर माहिती दिली तो क्वालिटी प्रोडक्ट्स बनाने के लिए कहीं ना कहीं हमें खुद का ब्लेड बनाना ज़रूरी था इसके लिए हमने 2019 में एक फर्नेस डाली थी 30 टन्स की जिसके कारण क्या हुआ हमने हमारा खुद का ब्लेड बनाना शुरुआत की है जब हम ब्लेड बनाते खुद का तो वी हैव द पावर कि हम केमिकल कॉम्पोजिशन जो होता है सलिए के अंदर वो हम टेस्टिंग करके सुधार करके बना पाए जो आपने स्पेक्ट्रोमीटर देखा था जिसके अंदर लॉलीपॉप टेस्टिंग होता था जिसके उदाहरण हमने पर सैम्पल पे भी रखे थे उसके कारण आप जो फोर मेजर कॉम्पोनेंट्स होते हैं सली के अंदर जो है कार्बन सल्फर फॉस्फोरस और मैग्नीज़, ये चारों हम कंट्रोल कर पाते थे उसके बाद टाइम बढ़ता क्या हमारे कंपनी के अंदर तो ग्रोथ होती रही एंड ट्वेंटी में हमने सेकंड फर्निस्ट और सेकंड रूलिंग मिल डाली है जिसके कारण आज की डेट के अंदर कंपनी का इंस्टॉल कैपेसिटी 1200 टन प्रति दिन का हो चुका है ये जो ग्रोथ होने वाली है ये कहीं ना कहीं आप सभी लोगों की वजह से होने वाली है आप सभी लोगों के सपोर्ट की वजह से होने वाली है मैं एक कप, दो तीन चीज़ें आपको टी के बारे में बताना चाहूँगा टी के अंदर टेम्परेचर जो होता है चाहे वो मोल्टे मेटल का रहे चाहे वो सली का रहे ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है मैन्युफैक्चरिंग के लिए जब हम 1600 डिग्री पर मेल्ट करते हैं उसके बाद कॉन्स्टेंटली जब हम सी सी एम में उसे ढलाई करते हैं जब हम ब्लेड बनाते हैं तो मेक श्योर sure करते हैं कि टेम्परेचर मेंटेन रहे सिमिलरली जब वो सी सी एम से बाहर निकलता है जब वो 1600 सौ से डिग्री से लेके 1100 सौ डिग्री पर आता है जब हम लोग कोशिश करते हैं जो मेन अपना कारण होता है आज हेमंत सर ने आपको डक्टिलिटी के बारे में बताया है कि 550 डी होता है ये डी जो डक्टिलिटी होता है ये कहीं ना कहीं आपके थर्मिक्स जो होता है थर्मिक्स टेक्नोलॉजी एक जर्मन बेस्ड टेक्नोलॉजी है उसके माध्यम से होता है डक्टिलिटी के लिए जो हम क्या करते हैं जब थर्मिक्स के पहले हम मेक श्योर करते हैं कि टीएमटी का टेम्परेचर फिर भी नाइन से लेके हजार डिग्री तक रहे जब वो थर्मिक्स में जाता है तो क्या होता है पानी के प्रेशर के कारण शलिया का जो आउटर हिस्सा होता है वो ठंडा हो जाता है तो कड़क हो जाता है और जो अंदर का जो पार्ट होता है वो सॉफ्ट रहता है इसको हम के, आ, हमारे केमिकल टर्म्स में मार्टिन साइट एंड फेरनाइट बोलते हैं तो अगर आप वो चीज़ भी टेस्ट करना चाहें तो यहाँ पर हमारे पास सैम्पल है जिसके कारण क्या होता है जो आउटर कवरिंग होता है वो बस थर्टी होता है जो हार्ड होता है और सेवेंटी जो होता है इनर सॉफ्ट पार्ट जिसके कारण हमारे पास इलोंगेशन रहे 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 या सभी जालना येथील कंपनीचे मार्केटिंग हेड हेमंत साठे यांनी कंपनीच्या उत्पादनांची माहिती देऊन त्याचा उपयोग व मजबूती याविषयी पीपीटी द्वारे सविस्तर सांगितले साहेब ही आमची कंपनी दोन हजार सतरा साली चालू झालेली आहे आणि आमचे जे डायरेक्टर्स आहेत मेन आमचा पाया जो आहे तो सगळा यंग आहे यंग जनरेशन असल्यामुळे जे काही या क्वालिटी लगत जे काही इम्प्रुवमेंट करायचं असेल मशिनरीचं म्हणा रॉ मटेरियल परचेसिंग म्हणा हे सगळं उत्कृष्ट दर्जाचं आम्ही करतो आणि जे काही क्वालिटीसाठी मेंटेन करायला पाहिजे ते सगळं पॅरामीटर ॲज पर आय स्टँडर्ड आम्ही मेंटेन करतो आणि लोकांचं जे आम्हाला सहभाग्य मिळालं लोकांचं जो सहकार्य मिळालं जळगाव स्पेसिफिकली म्हणा किंवा पूर्ण महाराष्ट्रामध्ये आज आम्ही पहिले जेव्हा चालू केली तेव्हा सातव्या नंबरवरती होतो जालन्यामध्ये आज आम्ही चौथ्या नंबरवरती वरती पोचलेलो आहे केसरी राज लाईव्ह जळगाव माझ्या घडामोडी पाहण्यासाठी आमच्या केशिडा चॅनलला सबस्क्राईब करा लाईक करून नोटिफिकेशनसाठी बेल ऐकॉनला प्रेस करा तसेच चॅनलवरील बातम्या आवडल्यास शेअर करायला विसरू नका